काफी रोमांटिक है, पर कॉम के लिए नहीं, क्योंकि होता असल में ये है कि शेल के अंदर थोड़ी सी कंकरी रह जाती है जो उसे बहुत ज्यादा परेशान करती है। बड़ी परेशानी जो खूबसूरती में बदल जाती है। अच्छी जगह है क्या? मुझे लगता है हमें अब चलना चाहिए। अभी अभी तो आए हैं। हाँ तो अभी चलते हैं। देखो मैं बस वैसे ही चला आया था तुम्हारे साथ, मुझे नहीं पता था अपनी कोई डेट वेट। तुम्हारा दिमाग खराब है क्या?